हेलो एवरीवन, दिस साइड सुखमनप्रीत कौर फ्रॉम बेल्स ओवरसीज। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि सही यूज तुम लोगों ने कनेक्टर्स का कैसे करना है और कुछ ऐसे सेंटेंसेस कनेक्टर्स के साथ उनको कॉम्प्लेक्स कैसे बनाना है। सो द वेरी फर्स्ट वर्ड इज मोर ओवर। सो मोर ओवर का कैसे हम यूज करेंगे? राहुल इज इंटेलिजेंट, मोर ओवर ही इज रिच। राहुल इंटेलिजेंट है, साथ में वो रिच भी है, तो मोर ओवर दैट मीन्स इन एडिशन टू दिस। सो द सेकंड सेंटेंस इज हाउएवर। हाउएवर का जो यूज है वो थोड़े डिफरेंट तरीके से होगा। आई लाइक दैट स्वेटर, हाउएवर इट ओनली कम्स इन वन कलर। मुझे ये स्वेटर पसंद है लेकिन इसका एक ही कलर है, दैट मीन्स लेकिन। हाउएवर का यूज होगा लेकिन के साथ। Third one, this one is the complex one. You can use it in the writing. So, though the government imposed rules, हालांकि गवर्नमेंट रूल्स बना रही है, yet the public did not agree. लेकिन पब्लिक उस पर अग्री नहीं करती है, दैट मीन्स उन रूल्स को फॉलो नहीं करती है। The fourth one is, as a plateau, COVID cases keep rising and falling as plateau. That means COVID cases बढ़ रहे हैं और फिर फॉल हो रहे हैं, दैट मीन्स फ्लक्चुएट हो रहे हैं। पहले बढ़ते हैं फिर वो डाउनवर्ड जाते हैं। द फिफ्थ वन इज इन कंट्रास्ट टू। द पॉपुलेशन ऑफ इंडिया इज क्वाइट हाई इन कंट्रास्ट पाकिस्तान। अब इन कंट्रास्ट का मैंने यूज यहाँ पे एज कंपेयर या इंस्टेड ऑफ के साथ किया है। So these are the connectors. You can use it in writing module. Keep subscribe our channel. Bells Overseas. Visit us or call us for visa services. Follow us on our social handles for latest offers and updates.